द केमिस्ट्री का चैप्टर 1 मैटर इन अवर सराउंडिंग्स। As we look in our surroundings, we see a large variety of things with different shape, size and texture. अगर हम अपनी सराउंडिंग्स को देखेंगे तो हमें कई सारी थिंग्स देखने को मिलेगी जिसके डिफरेंट शेप्स होंगे, साइज होंगे और टेक्सचर होगा। Everything in this universe is made up of material which scientists have named matter. इस यूनिवर्स में जितनी भी चीज़ें हैं वो किसी मटेरियल से बनी हैं और साइंटिस्टों ने उसको नाम दिया है मैटर। The air we breathe, the food we eat, stones, clouds, stars, planets and animals, even a small drop of water or a particle of sand. Air we breathe, जो हम इनहेल करते ऑक्सीजन को, एक्सहेल करते कार्बन डाइऑक्साइड को, या फिर जो हम खाना खाते हैं, या स्टोन्स, क्लाउड्स, स्टार्स, प्लैनेट्स, एनिमल, यहाँ तक कि पानी की बूंद भी और जो पार्टिकल्स होते सैंड के वो भी एक मैटर ही है। एवरीथिंग इज मैटर। We can also see as we look around that all the things mentioned above occupy space and have mass. अगर हम कोई भी थिंग देखेंगे, कोई भी चीज़ देखेंगे तो वो उसने एक स्पेस लिया होगा और उसने एक स्पेस कवर किया ही होगा, थोड़ा सा भी स्पेस कवर किया ही होगा, चाहे वो कुछ भी हो, चाहे वो स्टोन ही हो। स्टोन अगर आप कहीं रखते हो तो उसने थोड़ा सा स्पेस कवर किया हो। अगर बड़ा स्टोन होगा तो ज़्यादा स्पेस कवर करेगा, उसमें मास होता है। इन अदर वर्ड्स दे हैव बोथ मास एंड वॉल्यूम। अगर दूसरे शब्दों में कहा जाए तो उसके पास दोनों चीज़ें होती हैं, मास भी होती है, वॉल्यूम भी होता है। सिंस अर्ली टाइम ह्यूमन बींग्स हैव बीन ट्राइंग टू अंडरस्टैंड दिस सराउंडिंग्स। मतलब पहले के ज़माने के जो लोग थे, मतलब पहले का जो ज़माना था, तब से लोग ट्राई करके आ रहे सराउंडिंग्स के जो थिंग्स हैं उनको समझने की। Early Indian philosophers classified matter the form of 5 basic elements, the पंच तत्व, air, earth, fire, sky, water। जो पहले के फिलोसफर्स थे ना, इंडियन फिलोसफर्स वो होते हैं जो कि साधु, ज्ञानी, महाज्ञानी जो होते हैं, उन्होंने बताया था कि जो हमारी बॉडी है वो 5 बेसिक एलिमेंट से बनी है, जिनको उन्होंने कहा था पंच तत्व। जैसे कि एयर, अर्थ, फायर, स्काई, वाटर, हो गई ना 5 चीज़। तो इन्हीं 5 से हमारी बॉडी बनी है। अकॉर्डिंग टू दैम एवरीथिंग लिविंग और नॉन लिविंग थिंग वॉज मेड अप ऑफ दिस 5 बेसिक एलिमेंट। उनके मुताबिक लिविंग और नॉन लिविंग थिंग दोनों इसी 5 बेसिक एलिमेंट से बनी थी। Modern day scientists have involved 2 types of classification of matter based on their types of classification of matter। अरे यार चलो कोई नहीं। Modern day scientists have involved 2 types of classification of matter based on their physical properties and chemical nature। अब आज के जो साइंटिस्ट हैं इन्होंने मैटर को 2 स्टेज में बांट दिया, फिजिकल प्रॉपर्टीज़ और केमिकल प्रॉपर्टीज़ के। तो in this chapter we shall learn about the matter based on its physical properties. Chemical aspects of matter will be taken up in subsequent chapter। इस चैप्टर में हम सिर्फ फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को ही पढ़ेंगे और जो केमिकल प्रॉपर्टीज़ है वो हम लोग आगे के आने वाले चैप्टर्स में पढ़ेंगे। तो सबसे पहला टॉपिक आता है 1.1 फिजिकल नेचर ऑफ मैटर। उसका भी एक टॉपिक है 1.1.1 मैटर इज़ मेड अप ऑफ पार्टिकल्स। क्या मैटर पार्टिकल से बनते हैं, देखते हैं। फॉर अ लॉन्ग टाइम 2 स्कूल्स ऑफ थॉट प्रिवेल्ड रिगार्डिंग द नेचर ऑफ मैटर। कई टाइम से, बहुत लंबे समय से, मतलब एक तरफ से 2 सजेशन बताए जा रहे हैं मैटर के कि मैटर इनसे ऐसे होता है। तो पहले उन सजेशन को देख लेते तभी आपको समझ में आएगा। 1 स्कूल बिलीव मैटर टू बी कंटिन्यूस लाइक अ ब्लॉक ऑफ वुड। मतलब जो पहले वाले का मानना ये है कि जो मैटर होता है वो कंटिन्यूस होता है। अगर आपने वुड ब्लॉक देखा होगा तो वुड ब्लॉक कंटिन्यूस होता है, तो मैटर वैसा ही होता है, उसके हिसाब से मैटर वैसा ही होता है। और जो द अदर थॉट दैट मैटर वॉज मेड अप ऑफ पार्टिकल्स लाइक सैंड। और दूसरे वाले के हिसाब से जो मैटर होता है वो पार्टिकल से बना, जैसे कि सैंड का पार्टिकल्स होता है, छोटे छोटे पार्टिकल्स नहीं होते, उन्हीं पार्टिकल से एक मैटर बनता है। तो इन दोनों में से किसका सही है ये आगे हम पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा कि दोनों में से किसका सही है, या दोनों ही अपनी जगह पे सही है।
परफॉर्म एक्टिविटी डिसाइड अबाउट द नेचर ऑफ मैटर, इट इज़ कंटिन्यूस और पार्टिकुलेट। ये कह रहा है कि एक्टिविटी परफॉर्म करना होगा हमें, जिसमें हमें पता चलेगा कि मैटर कंटिन्यूस है, जो पहले वाले का सोचना था कि कंटिन्यूस है, और दूसरे वाले का सोचना है पार्टिकुलेट मतलब कि पार्टिकल से बना हुआ। तो एक्टिविटी तो गाइस हम एक्टिविटी 1.1 नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। टिल देन आप ये तब तक नीचे वाला जो नीचे लिख देते हैं, द एसआई यूनिट ऑफ मास इज किलोग्राम। ये जो पॉइंट्स में लिखा है ये इम्पोर्टेंट है, तो इनको भी आप एक बार याद कर लेना। तो टिल देन स्टे होम, स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, बाय बाय।